गाना बंद करते हैं। टूल बॉक्स कहाँ लगेगा यार बताइए। तो भाई हर प्रकार के लैपटॉप आते हैं, किसी में टूल बॉक्स लगता है, किसी में नहीं लगता है। इसलिए क्या है, मुझे क्या मालूम, लैपटॉप तो 10 प्रकार के आते हैं। मिलते हैं बताएंगे। भाई मेरा टूल बॉक्स लगेगा मतलब तो आ जाओ बंद करके, ठीक है। लेके चल चीज़ें। हाँ भैया पैदल जाऊँगा। हम भी तो पैदल ही जाते हैं, कौन सी गाड़ी से जाते हैं। तो जो हमें के साथ जाएगा कल भी तो बैठा है, तो क्यों जा रहा है तो दुकान में बंद बढ़ाऊँगा। टेक्नीशियन पे बैठे हैं, हेल्पर जा रहे हैं। टेक्नीशियन कौन से ना बात करेंगे। अरे टेक्नीशियन पे बैठे हैं, हेल्पर लोग हाँ भाई आज काम नहीं सीखना, कल सीखना काम। सब सीख गए। अंदर एक बार खोल ले, पेचकस का काम नहीं चला तो अच्छा नाजुक चीज़ है। काहे अरे बुला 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 बुला, यहाँ बुला, यहाँ बुला, यहाँ बुला। तो चले जाओ ना। हाँ साथ में चलेंगे। अरे देवे न करी मध्य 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 छोटू हमके कहा बाथरूम कहेगा वह बहुत जल्दी होती है। बहुत जल्दी होती चाबी जेब में रखनी चाहिए नहीं। है। ये तो एक लौता प्राणी है अपने यहाँ पे जेब में रखता है। दिखा लीजिए, मैं देख चुका हूँ तो चला अरे यार इसमें तो ऑन बोर्ड रैम है। कहाँ आने लगा इसमें तो ऑन बोर्ड रैम है भैया, अभी मैं कैसे तो कहाँ गया था राजी? तो कहाँ गया था होटल में? होटल में कहाँ गया था? कौन सा होटल? गया था ना, हाथ धो रहा है। हाथ धो रहा है? इंग्लिश में थे जीपी क्या? वो बुरा बुरा चल रहा है, छुट्टी भी करेगी, बर्बाद भी होगी, घूमना भी नहीं। अब देखते हैं तो वापस आज नहीं आऊँगा। इसमें तो 8 GB ऑन बोर्ड रैम है। चलिए ऑलरेडी 3 में गाड़ी उड़ेगी, हैं? ऑलरेडी 3 में गाड़ी उड़ेगी।
एक ही लग सकती है इसमें, 24 GB हो जाएगा ये। अच्छा चलो इसी भी हो जाएगा ना। 8/16 8 GB लगा है ना जी। हाँ लगाओ 24 GB, 24 GB कर दूँ हाँ 24 ही कर दे। क्या? 6 GB से 8 तो देख इसमें डिस्प्ले आ रहा था ना, 8 GB इसके पीछे रैम है, ठीक है। इसमें एक ही स्लॉट है, तो जो 8 ही खाली लगा, 8 ही लगा है। 16 से 32 सिंगल 32 भी लगा सकते हैं। अच्छा 8 4 24 हो गया, ठीक है। 16 GB की जो अपन रैम लगा रहे हैं 16 GB, ठीक है। मेरे 50 को कोई काम। देख, वो लैपटॉप 24 GB तक एक्सटेंड हो पाया सर, 24 GB 24, क्योंकि 8 GB तो ऑनबोर्ड थी और अपन ने 16 की 2 मंगा रखी थी। एक उसमें क्या है कि या तो NVMe 32 GB मंगा लेते तो 40 GB हो जाती, लेकिन अब क्या है कि मार्केट इसके नीचे स्क्रू भी आता है, स्क्रू भी देना भूल गए। नहीं अरे सर कोई बात सर्विस चाहिए ना, कल संडे आ गया तो 24 GB में नहीं चलेगा क्या ना, बेटा काम भी नहीं होगा, मैं कर लूँगा सोमवार तो फिर तो को। 40 GB होगी सर। सर 8 GB जो है ना इसमें ऑनबोर्ड है और एक स्लॉट खाली है, ये चक्कर है। तो वही तो कर रहे हैं हम लोग, 8 GB तो ऑनबोर्ड है और 16 GB साथ में लगा रहे हैं, तो 24 GB होगी ना। अपन ने ये NVMe लगा दी, एक 1 TB 132 की, 16 की सिंगल रैम लगा दी, 8 GB सर ऑन बोर्ड है, ठीक 8 GB ऑनबोर्ड है, मतलब इसको मदरबोर्ड आप से अपने अपन निकाल नहीं साथ सकते, बैग में डाल सकते एक हो, स्लॉट खाली है। ठीक है। इसका डिस्प्ले देख लो फिर। हाँ अगर वैसे तो सब चॉइस में हो जाए तो भी मेहनत की है लड़कों ने, तो थोड़ा सा देख लो बैठे हुए अच्छा, हैं। ये भी लंबड़ी। 24 GB का तो सर नहीं वो तो ठीक है, लेकिन अपन ने भी ऐसा रीजन कोशिश की है, लेकिन क्या है कि अब ठीक है कभी करवाना होगा तो 40 GB करवा लेना आप, उसके लिए तो बनाई नहीं है। तो पर्पस क्या अपन लैपटॉप में इतनी रैम क्यों बढ़वा रहे सर? फिर भी 24 GB काफी है सर। जब अपन बैटरी का कनेक्शन 16 हटाते हैं GB चलती तो है एक बार उसमें, लेट तो डिस्प्ले उसमें आता भी है, रहते हैं। ठीक है। सीमोस रीसेट आपको होता है। 100% हो जाएगा सर, देख आराम से करे सर, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। क्योंकि i5 है ना सर, i3 होता तो फिर भी चलो देख i5 ले रहे हैं अपन, 12 जनरेशन ले रहे हैं। कहाँ थे डिफरेंस तो सब देखो, बेसिकली क्या है कि एक तो सबसे पहले परसों मार्केट खोलेगा तो पता चलेगा कि 32 GB का प्राइस क्या है। हो सकता है कि 32 GB का 16 GB से बहुत ज़्यादा प्राइस डिफरेंस हो, वो एक अलग चीज़ है। हाँ, और डिस्प्ले आ फिर चुका है। दूसरी बात है अवेलेबिलिटी, 32 GB नॉर्मली मिलती भी नहीं है, इसलिए आने का दुकान समझ में आता 16 तक तो इजीली मिल जाती है। नहीं, वो तो मना नहीं करना, मिल तो जाती है, लेकिन ये कि कई बार सर ऐसा होता है ना, मैं समझ गया। क्योंकि अभी तो सब कुछ खुला हुआ है, सब कुछ है, तो बहुत अच्छा लगा, मैंने बहुत धन्यवाद। आपका अगर वो आगे कुछ है तो बात जीते जी दिमाग डालते हैं। हाँ वो तो जो गैर होगा सब फिर तो वहाँ पे वही है फिर कितना ना, साल वो तो घर वाली बात है। है। सब लगभग आप मान के चलो 2,000 रुपये तो कम करूँगा मैं, 2000 मेरे 46 था 44 हो जाएगी। आगे तक का अरे अभी चल रहा तो बोल तक तो काम ही हो गया। कोई ऐसे पैसे नहीं देंगे आपसे। है, मैंने इसका कोई काम नहीं शुरू किया, ठीक है। विंडो डाल बता दूं, मैं वेट विंडो डाल ले, चल। विंडो डाल जरा। बाकी ये तो लैपटॉप एक विंडो को बता दूँ तो हार्डवेयर का काम करता हूँ, विंडो तो लगाओ लड़के को। ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर। चॉइस कर तो देख, 99% हो जाएगा। लेना होगा तो चॉइस के साथ कल दे देंगे, नहीं तो फिर परसों देंगे इनको 40 के साथ में। विंडोज में डाल, विंडोज तो फिर विंडोज में डाल देगा तो रैम से तो कोई लेना देना ही नहीं है। बाद में चेंज करेंगे, करेक्ट हो जाएगी। नहीं, रैम से तो कोई लेना देना नहीं है विंडोज का। 1% चांस रहता है। उसी में डालेगा ना विंडो को।
अभी चल रही है। हो गया। परसों लेंगे ना लैपटॉप तो ये हाँ फिर परसों दे देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। 24 के साथ मिल रहा तब भी परसों दे देंगे। सर आपका फोन लेट है तो फिर हम लोगों ने किया नहीं किया, कोई दिक्कत नहीं है, आराम से चलते हैं। बड़ा तो यही लैपटॉप दिया है, यही दे देते हैं उसको। आ गया फोन तो आ गया। हाँ सर, हाँ बोलो। हाँ हाँ, वारंटी सर दिखेगा कि वारंटी मिलेगी आपको। लैब पे वारंटी हमारी रहती है और बाकी लैपटॉप पे वारंटी कंपनी वालों की रहती है। हाँ हाँ, तो नहीं वो कुछ नहीं बोलते। रैम एंड एसएसडीज आर ऑलवेज अपग्रेडेबल सर, ये तो जनरल चीज है सर। इसीलिए तो उनकी जो ओरिजिनल रैम है उसको अपन छेड़ना नहीं चाह रहे कि वो ऑनबोर्ड है, उसको रहने तो बाकी अपन अपग्रेड कर देते हैं। 1850 सर 1850। हाँ जी, 24 GB कर दे, 24 के साथ ही पैक कर दो बेटा। ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर, ठीक है सर, बात। हाँ हाँ, वो जो अपनी बात हुई है सर वही रहेगा, सब चीज़ें प्रोफेशनल के साथ ही रहेगा सर, चिंता नहीं करें। हाँ हाँ, वो भी होगी, वो भी सब सब तैयार है, बस वो रहने में थोड़ा सब लोग अटक गए थे तो आपने एडवाइस कर दिया तो वही करवा दिया। ठीक है।